बोल श्यावर रामचंद्र की जय। आदि सृष्टि उपजी जबहि तब उत्पत्ति भे मोरी। नाम एक तनु है तो दही देह न धरे बहोरी। कपटी मुनि ने कहा, जब सबसे पहले सृष्टि उत्पन्न हुई थी तभी से मेरी उत्पत्ति हुई थी, तब से मैंने फिर दूसरी देह नहीं धारण की, इससे मेरा नाम एक तनु है। कि जनिया चर जो करहि मन माही सुत तप ते दुर्लभ कछु नाही। तप बल ते जग सृजहि विधाता तप बल विष्णु भये परित्राता। हे पुत्र, मन में आश्चर्य मत करो, तप से कुछ भी दुर्लभ नहीं है। तप के बल से ब्रह्मा जगत को रचते हैं, तभी के बल से विष्णु संसार का पालन करने वाले बने हैं। कि तप बल शंभु करहि संहारा तब ते आगमो न कछु संसारा। भयउ न पहि सुनि अति अनुरागा कथा पुरातन कहे सुलागा। तप ही के बल से रुद्र संहार करते हैं। संसार में कोई ऐसी वस्तु नहीं जो तप से ना मिल सके। यह सुनकर राजा को बड़ा अनुराग हुआ। तब वह तपस्वी पुरानी कथाएं कहने लगा कि करम धर्म इतिहास अनेका करई निरूपण विरति विवेका। उद्भव पालन प्रलय कहानी कहसी अमित आचरज बखानी। कर्म धर्म और अनेकों प्रकार के इतिहास कर वह वैराग और ज्ञान का निरूपण करने लगा। सृष्टि उत्पत्ति पालन स्थिति और संहार प्रलय की अपार आश्चर्य भरी कथाएं उसने विस्तार से कही। सुन मही पिता पस बग बस भयो आपन नाम कहन ता बोलायो। काहे तापस न पे जानहु तो ही कीनहु कपट लागे भले मोहे। राजा सुनकर उस तपस्वी के वश में हो गया और तब वह उसे अपना नाम बताने लगा। तपस्वी ने कहा, राजन, मैं तुमको जानता हूँ, तुमने कपट किया वह मुझे अच्छा लगा। सुन मही से अस नीति जहे तह नाम न कहीं नृपे। मोहि तो ही पारे अति प्रीत सोई चतुरता विचारी तवे। हे राजन सुनो, ऐसी नीति है कि राजा लोग जहाँ तहाँ अपना नाम नहीं कहते। तुम्हारी वही चतुराई समझ कर तो पर मेरा बड़ा प्रेम हो गया है। कि नाम तुम्हारे प्रताप दिनेशा सत्र के तु तब पिता नरेशा। गुरु प्रसाद सब जान ही राजा करहि नयापन जानिया काजा। तुम्हारा नाम प्रताप भानु है महाराज, सत्यकेतु तुम्हारे पिता है। हे राजन, गुरु की कृपा से मैं जानता हूँ पर अपनी हानि समझकर कहता नहीं। कि देखी तात तब सहज सुधाई प्रीति प्रीति नीति अपनी पुनाई। उपज परी ममता मन मोरे कहूँ कथा निज पूछे तोरे। हे तात, तुम्हारा स्वाभाविक सीधापन, सरलता, प्रेम, विश्वास और नीति में निपुणता देखकर मैंने मन में तुम्हारे ऊपर बड़ी ममता उत्पन्न हो गई है। इसलिए मैं तुम्हारे पूछने पर अपनी कथा कहता हूँ। कि अब प्रसन्न में संशय नाही मांग जो भूप भाव मन माही। सुन सुबचन भूपति हर साना गाहि पद विनय कीन विधि नाना। अब मैं प्रसन्न हूँ, इसमें संदेह न करना है राजन, जो मन को भावे वही मार मांग लो। सुंदर प्रिय वचन सुनकर राजा हर्षित हो गया और मुनि के पैर पकड़कर उसने बहुत प्रकार से विनती की। कृपा सिंधु मुनि दर्शन तोरे चारि पधारति कर तल मोरे। प्रभु तदापि प्रसन्न बिलो की मांगी अगम बर हों अशोकी। हे दया सागर मुनि, आपके दर्शन से ही चारों पदार्थ अर्थ धर्म काम मोक्ष मेरी मुट्ठी में आ गए। तो भी स्वामी को प्रसन्न देखकर मैं यह दुर्लभ वर मांगता हूँ, क्यों ना शोक रहित हो जाऊं। कि जरा मरण दुख रहत सुनी समर जिते जन को। एक छात्र पुहीन मही राज कलप सत हो। मेरा शरीर वृद्धावस्था मृत्यु और दुख से रहित हो जाए, मुझे युद्ध में कोई जीत ना सके और पृथ्वी पर मेरा 100 कल्प तक एक छत्र आतंक राज्य हो।
कि कहता पसुन पे ऐसा हो, कारण एक कठिन सुन सो। कालहु तुय पद नाहि सीसा, एक बेप्र कुल छाणी महीसा। तपस्वी ने कहा, हे राजन, ऐसा ही हो, पर एक बात कठिन है, उसे भी सुनो लो। हे पृथ्वी के स्वामी, केवल ब्राह्मण कुल को छोड़कर काल भी तुम्हारे चरणों पर से नवावेगा। कि तप बल बेप्र सदा बरियारा, तिनके कोपि न को रखवारा। जो विप्रह बस करहु नरेसा, तो तुम बस विधि विष्णु महेशा। तप के बल से ब्राह्मण सदा बलवान रहते हैं, उनके क्रोध से रक्षा करने वाला कोई नहीं है। हे नरपति, यदि तुम ब्राह्मणों को बस में कर लो तो ब्रह्मा विष्णु और महेश भी तुम्हारे अधीन हो जाएंगे। चले न ब्रह्म कुल सन बरे आई, सत्य कहूँ दो भुजा उठाई। विप्र श्राप बिनु सुन मही पाला, तोर नाश नहीं कवने काला। ब्राह्मण कुल से जोर जबरदस्ती नहीं चल सकती, मैं दोनों भुजा उठाकर सत्य कहता हूँ। हे राजन सुनो, ब्राह्मणों के श्राप बिना तुम्हारा नाश किसी काल में नहीं होगा। हर से राव बचन सुनितासु, नाथ न हो ये मोरे अविनाशु। कि तब प्रसाद प्रभु कृपा निधाना, मोह कहूँ सर्व काल कल्याणा। राजा सबके वचन सुनकर बड़ा प्रसन्न हुआ और कहने लगा, हे स्वामी, मेरा नाश अब नहीं होगा। हे कृपा निधान प्रभु, आपकी कृपा से मेरा सब समय कल्याण होगा। एवं मस्तु कहे कपट मुनि, भोला कोटले बहोर। मिला वो हमारे भोला वो निजे, कहूँ तह न खोर। एवं मस्तु ऐसा ही कहकर वो है कुटिल कपटी मुनि फिर बोला, किंतु तुम मेरे मिलने तथा अपने राह भूल जाने की बात किसी से कहना नहीं। यदि कह दोगे तो हमारा दोष नहीं। बोले सियावर रामचंद्र की जय।